नवयुवकों के लिए सबसे ज़रूरी हमारा अनुभव ये है कि कोई भी अगर डेयरी फार्म में अगर कोई आना चाहता है तो हम तो पहले यही कहेंगे कि वो छोटे पर स्टार्ट करे, वो एक ही बार 50-60 गायों पे ना जाए, क्योंकि हम जितना अच्छा करेंगे उतना ही हमारा अनुभव बढ़ेगा, उसके बारे में हम जान पाएंगे। आजकल लोन के थ्रू काफ़ी लोग डेयरिया खोल रहे हैं और कुछ सालों में बंद करके चले जा रहे हैं। हमने 30 सालों में नहीं देखा होगा तो 150 डेयरिया देखी हैं हम लोग के सामने खुली, और अच्छे अच्छे लोगों की डेयरी खुली और बंद होकर चली गई, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी समस्या कि उनका अनुभव नहीं है उस फील्ड में। और प्रैक्टिकल अनुभव और थ्योरेटिकल अनुभव में काफ़ी अंतर होता है। लोग एजुकेशन ले लेते हैं, हासिल कर लेते हैं और जान जाते हैं, लेकिन वैसा धरातल पे नहीं होता। हम लोग जब डेयरी करते हैं तो उसके बारे में जानते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, तब उसको हम बेहतर तरीके से कर पाते हैं। नमस्कार मित्रों, नई कृषि दर्शन में आपका स्वागत है। और आज मैं पहुंच चुका हूं उत्तर प्रदेश के देवरिया ज़िले में, और यह फार्म जो है आप देख सकते हैं काफ़ी जो है पुराना डेयरी फार्म है। कैसे जो है इस फार्म को मैनेज किया जाता है, सारा कुछ हम इस वीडियो में जानकारी देंगे। और इस वीडियो में आपको फार्म मैनेजमेंट के बारे में जानकारी देंगे, इसलिए आप वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो बहुत सारी जो है जानकारी आप मिस कर सकते हैं। और उसके पहले मैं कहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नमस्कार सर, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप अपना एक छोटा सा परिचय हमारे दर्शकों को दे दीजिए। जी, हमारा नाम विशन सिंह है। वैसे डेयरी हमारे पिताजी काफ़ी सालों से चलाते आ रहे हैं, जिसको हम यहाँ मैनेजिंग करते हैं, और साथ में हम एम्प्लॉय भी हैं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में। डेयरी आज चलते हुए आज 30 साल हो गए। हमने कई अवार्ड भी जीता डेयरी में, और एक अच्छा खासा अनुभव है हमारी डेयरी फार्म में कि डेयरी से क्या मतलब लाभ कमा सकते हैं और क्या बेनिफिट है, क्या लॉस है। तो डेयरी फार्म में सर कोई शुरू करता है तो बहुत सारे लोगों को जो है डेयरी फार्म के बारे में जानकारी नहीं रहता है, गायों के प्रति जो है जानकारी नहीं रहता है कि गायों में कौन कौन सी समस्याएं होती हैं। जी। तो अक्सर सर डेयरी फार्म में जो है गायों में कौन कौन सी समस्या होती है, अगर वो समस्या होती है तो समस्या से हम कैसे निजात पा सकते हैं? देखिए, डेयरी का जैसे मुख्य पर्पस तो जैसे देहातों में खोले तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि शहर में हमारे पास जगह की बहुत समस्या होती है। शहर में जगह कम होता है और गायों को रहने के लिए अच्छा खासा स्पेस चाहिए। और सबसे बड़ी हम लोग की समस्या अगर होती है तो लेबर प्रॉब्लम होती है, कि आज के टाइम में लेबर मैनेज करना बहुत मुश्किल हो गया है, और दिन प्रतिदिन फीडिंग जो है गायों की बढ़ती जा रही है, जिससे पशुपालक लॉस में जा रहा है। लेकिन इसी को कैसे मैनेज किया जाए बेहतर तरीके से। लाभ तो कम होते जा रहा है, क्योंकि डीजल बढ़ा है तो उससे हमारा खाद्य पदार्थ का रेट भी बढ़ा है, सरसों का तेल रेट बढ़ा है तो खली का रेट बढ़ा है, ऐसे ही हर चीज़ महंगी होती जा रही है। लेकिन हम अभी तक अनुभव के हिसाब से सबसे ज़्यादा हमें प्रॉब्लम हुई है तो लेबर की वजह से। तो गायों को लेकर के कौन कौन सी समस्याएं होती है सर? देखिए, गायों में मोस्टली सबसे बड़ी समस्या अगर कोई है तो मेस्टाइटिस है। थनैला रोग। जैसे मेस्टाइटिस गाय तो हमारी रहेगी, लेकिन उसका बट वो होता है, वो जो टीट होता है वो ख़राब हो जाता है, जिसके वजह से दूध का प्रोडक्शन कम हो जाता है, उसका मार्केट वैल्यू कम हो जाता है, और हम पशुपालक उससे बहुत ज़्यादा मेस्टाइटिस से बहुत प्रताड़ित है हम लोग। तो उसका कुछ घरेलू उपाय है सर, देसी उपाय? देखिए, यही है कि साफ़ सफाई ज़्यादा बेहतर हो, मॉइस्चर ना हो जहाँ गाय बैठे, दुहाई अच्छे से करनी होती है, और जितना हम साफ़ सुथरा रखेंगे, ट्रीट और सब एकदम मतलब क्लीनर, चाहे वो आपका फिनाइल हो गया, चाहे बहुत सारे वो आती हैं दवाएं, कंपनियों की दवाएं आती हैं जो ट्रीट को से सुधार किया जाता है, वो अगर हम करेंगे तो कोई समस्या नहीं आएगी। और गायों में सर एक समस्या होती है कि गाय जो है बार बार रिपीट करती है, ये डेयरी फार्म में बहुत बड़ी समस्या होती है। गाय जो है जितना देर से सर प्रेग्नेंट होगी उतना ही लॉस होता है, डेयरी लॉस में जाएगा। तो अगर कोई गाय जो है बार बार रिपीट करती है सर, तो उसके लिए क्या उपाय है? देखिए, हम कंसंट्रेशन की एक बहुत बड़ी समस्या तो है ही, क्योंकि हर पशुपालक इससे बहुत ज़्यादा ग्रसित है, क्योंकि हम तो गाय खरीद लेते हैं समय पे, अगर ठीक है गाय दूध देती हैं, लंबे टाइम तक दूध देंगी, लेकिन अगर हम जल्दी कंसीव करा लेंगे, समय पे गाय बच्चा अगर साल में 1.5 साल के अंदर गाय बच्चा दे, तो हम पशुपालक उससे लाभ भी पा सकते हैं। देखिए, मोस्टली समस्या अगर कंसीव की ये होती है कि लोग गाय तो पाल लेते हैं, उनको समय पे मिनरल नहीं देते हैं, हरे चारे नहीं देते हैं, बेहतर कंसंट्रेट नहीं देते हैं। अगर हम बेहतर कंसंट्रेट और मिनरल्स को उनको गायों को देंगे तो हमारा पशु कभी इसी समस्या से ग्रसित नहीं होगी। सर, एक बहुत बड़ी समस्या होती है डेयरी फार्म में खुरपाका और मुंहपाका को लेकर के, जिसके कारण जो है बहुत सारे डेयरी बंद हो जाते हैं। तो इसके लिए क्या उपाय है कि जो है वह बीमारी जो है गायों में ना हो, उसके लिए कोई प्रिवेंशन है क्या?
देखिए एफएमडी रोग जो होता है एक वायरस के तौर से फैलता है। जब एक बार किसी शहर में मतलब वायरस आ जाता है तो वो फैलता ही जाता है, उसका कोई रोकथाम नहीं होती है। इसके रोकथाम का सबसे बड़ा उपाय है कि हम एफएमडी का जो वैक्सीनेशन है सितंबर से लेकर अक्टूबर महीने में लगता है, उसको हमको लगा लेना चाहिए। जिससे अगर रोग तो मतलब वायरस जो है तो रुकता है नहीं, वो तो फैलेगा ही, वो तो एक बार आ गया आपके शहर में तो हर गायों को ग्रसित करेगा। लेकिन अगर आ भी जाता है तो अगर हम वैक्सीन लगाए हुए हैं तो हमारे गायों को कम ग्रसित करता है। जैसे कोरोना ही है, कोरोना का वैक्सीन लग रहा है तो वैक्सीन लगने का ये मतलब नहीं है कि कोरोना खत्म हो जाएगा, नहीं होगा। उसका यही मतलब है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। ठीक वैसे ही एफएमडी का वैक्सीनेशन होता है, वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। वैक्सीन लगता है सर, तो कितने महीने तक वो कार्य करता है? एक वैक्सीन 1 साल तक कारगर होता है। लेकिन वैसे तो कहा जाता है कि 6 महीने पर रिपीट करना चाहिए। लेकिन हम लोग अब तक जितना अनुभव के हिसाब से मोस्टली हम लोग प्रॉब्लम नवंबर, दिसंबर, जनवरी मंथ में ये कोरोना एफएमडी की होती है। बहुत ज़्यादा इस समय प्रताड़ित हुए हैं और होते रहे हैं। तो क्या वो मेडिकल पर मिल जाता है सर? वो हर जगह इजीली अवेलेबल होता है और गवर्नमेंट के थ्रू भी वैक्सीनेशन होता रहता है। अगर वो लगवा दिया जाए तो बहुत सारी बीमारियों से हम बच सकते हैं? नहीं, बहुत सारी तो नहीं बता सकते, लेकिन एफएमडी की मतलब 60 से 70% तक हम लोग उससे बचाव कर सकते हैं। उसके बाद भी कई बार केसेज आई हैं, हमने भी कई बार वो किया है। लेकिन वो वायरस का ये होता है कि वो अपना स्ट्रेंथ है वो बदलता रहता है समय समय के हिसाब से। आपसे सर एक सवाल और है कि गायों को किस तरह का फीडिंग दिया जाए कि उसका मिल्क प्रोडक्शन जो है अच्छा हो? देखिए आज के टाइम में मार्केट में बहुत सारे पशुहार आ चुके हैं, लेकिन हमें ये ज्ञात नहीं है कि पशुहार में क्या मिल रहा है। क्योंकि हमने भी पहले बहुत बार पशुहार खिलाया, हमको काफ़ी समस्याएं देखने को मिली। तो हमने खुद अपना कंसंट्रेशन बनाना शुरू किया, कुछ मार्केट से नॉलेज लिया कि मतलब कई कंपनियों से हमने नॉलेज लिया कि कितना परसेंटेज, और खुद एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में होने की वजह से हमें पता है कि पशुओं को क्या खिलाया जाए कि पशु स्वस्थ हो और मतलब उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक अच्छी हो और अच्छी दूध दें। तो आप अपना फीड कैसे बनाते हैं सर? उसमें कितना मात्रा मिला? मार्केट से हम कुछ जैसे जौ का दाना हो गया, मक्का का वो दाना हो गया, दाना का मतलब पिसा हुआ मक्का हो गया, खली हो गया, तीसी की खली है, सरसों की खली है, और आपका अरहर की चूनी हो गया, नमक हो गया, ये सब चीज़ों को हम मिला के उस मक्के को मतलब अपने कंसंट्रेशन को तैयार करते हैं। जिसमें हम जो ग्रेन्स का मात्रा है 40 से 60% तक उसको रखते हैं, प्रोटीन का मात्रा 25 से 33% तक रखते हैं, नमक का मात्रा 1 से 2% तक रखते हैं, और आपका खली हो गया, ये सब चीज़ों को मिला के हम अपने दाने को तैयार करते हैं। एक गाय को सर आप कितना देते हैं? देखिए दूध के हिसाब से 3 लीटर पे 1 किलो दाना देना चाहिए। लेकिन उस हिसाब से तो हम लोग देते ही हैं, लेकिन हम 1-2 किलो एक्स्ट्रा देते हैं कि उनके बॉडी वेट भी मेंटेन रहे। उनको खिलाने में कभी कमी नहीं करते हैं, चाहे वो कम दूध दें चाहे अधिक दूध दें। बहुत सारे डेयरी फार्म पर सर गायों को गुड़ दिया जाता है। जी, तो उससे क्या बेनिफिट होता है? देखिए गुड़ से तो बहुत सारा बेनिफिट है। एक तो पाचन क्रिया उनका स्वस्थ रहता है और उससे हमारे दूध में भी अंतर आता है। और उनका जो सबसे बड़ी बात है कि दूध पे ही ज़्यादा असर पड़ता है गुड़ देने का, और उनके स्वास्थ्य पे भी असर पड़ता है। गाय को कितनी मात्रा में गुड़ देना चाहिए सर? देखिए वैसे तो हम लोग किलो के हिसाब, लेकिन आधा किलो के हिसाब से अगर गाय को दूध भेली दिया जाए गुड़, तो उसका बेनिफिट अच्छा मिलेगा। एक गाय सर अगर प्रेग्नेंट है तो उसको किस तरह का फीडिंग दिया जाए कि वो बच्चा देने के बाद जो है आसानी से जो है जेर निकाल दे और उसका मिल्क प्रोडक्शन अच्छा हो? देखिए सबसे ज़रूरी होता है, मैं प्रेग्नेंट टाइम में उनके फीडिंग पे बहुत ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि जब हमको प्रेगनेंसी में जब हमको दाना देते हैं तो ये ज़रूर ध्यान दे के देते हैं कि उनके पेट में एक बच्चा भी है। उसके स्वास्थ्य के लिए भी ज़रूरी होता है कि हम उसके हिसाब से कॉन्सेंट्रेशन दें कि वो स्वस्थ रहें, बच्चा भी स्वस्थ रहे। और सबसे ज़रूरी है, देखिए जेर गिराने की सबसे ज़्यादा समस्या गांव में इसलिए होती है कि हम लोग प्रेगनेंसी के टाइम में कैल्शियम देते हैं। गायों को कभी 6-7 महीने से लेकर 9 महीने के बीच में कैल्शियम का मात्रा नहीं देना चाहिए। क्योंकि कैल्शियम की वजह से हमने देखा कि बच्चा स्वस्थ हो जाने की वजह से बच्चे को निकालना पड़ता है, खींचना पड़ता है, जिससे हमें हमेशा इसकी समस्या से ग्रसित होना पड़ता है। खासतौर जो पहली बच्चियाँ होती हैं उनके साथ ज़्यादा ये समस्या देखने को मिली है। और बच्चा देने के बाद तुरंत हम लोग जो मार्केट में दवाएं आ रही हैं, विरबैक की जैसे है, वो यूटीवाइव है, बहुत सारी कंपनियों का वो आता है जेर, हम लोग तुरंत उसको देते हैं गुड़ के साथ आधे घंटे के अंदर, इससे वो जेर को अपने आसानी से निकाल देते हैं। आप अपनी गायों को सर जो सीमन है आर्टिफिशियल यूज करते हैं कि नेचुरल तरीके से नहीं करते हैं? हम लोग आर्टिफिशियल इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जैसे हमारे यहाँ सब हाई मिल्क यील्डिंग गाय हैं, तो
तो हम यही सोच चाहते हैं कि मतलब अच्छी ब्रीड का, मतलब अच्छी ब्रीड का नस्ल मतलब हमारे यहाँ हो, जिससे हम उसकी बच्चियों को निकाल के एक अच्छी गाय उत्पन्न तो कर सकें। यहाँ पर सर सीमन का क्या कॉस्ट पड़ता है और किस कंपनी का आप सीमन डलवाते हैं? देखिए, कंपनी तो बहुत सारी है मार्केट में, लेकिन जो हमारी IVRI वो बरेली की जो सीमेंट है वो मोस्टली वही हम इस्तेमाल करते हैं, और लगभग 150 से 200 रुपये करीब हम इसको कॉस्टिंग देना पड़ता है। बच्चियाँ फर्स्ट ब्याज में सर कितना लीटर दूध निकालती है? देखिए, उसकी बच्चियाँ तो हम लोग 18 से लेकर 22 लीटर तक, अगर अच्छी गाय की बच्चियाँ हुई तो 25 लीटर तक भी दूध हम लोग दूध लेते हैं। निकल जाता जी। है। तो अभी आपके फार्म पर सर मिल्क प्रोडक्शन कितना हो जाता है पर डे? देखिए, हमारे डेयरी फार्म में लगभग सीजन के हिसाब से, जैसे हमेशा इसमें गाय प्रेग्नेंट होती हैं, फिर यील्डिंग पे आती हैं, तो प्रेजेंट टाइम में इस समय हम लगभग 2.5 कुंटल करीब दूध उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन अभी ठीक 1 महीने बाद ये लगभग 3.5 कुंटल तक चला जाएगा। यानी कि एवरेज जो है रखा जाए तो एवरेज हम 3 कुंटल के लगभग जो है पर डे उसको रखा करते हैं। जी। तो एक मिल्क प्रोडक्शन सर हो जाता है, लेकिन सबसे बड़ी समस्या होती है मार्केटिंग की। जी। तो आपका दूध जो है क्या काउंटर सेल होता है या किसी समिति में देते हैं? नहीं, हम लोग अपना दूध काउंटर सेल पे ही करते हैं, क्योंकि समिति में दूध देने पे अच्छा रेट नहीं मिलता है, इसीलिए हम पशुओं को ज़्यादा बढ़ा नहीं पाते हैं, क्योंकि मार्केट में भी एक लिमिट मार्केट है। देवरिया एक छोटा सा शहर है, और अगर बड़े लेवल पर हमें करना हो, चाहे पैकेजिंग करना हो, तो उसके लिए काफ़ी कॉस्ट की ज़रूरत पड़ती है, और लेबर की प्रॉब्लम हमने आपको पहले बताया ही है कि काफ़ी समस्या हो रही है, तो इसकी वजह से हम लोग बस काउंटर सेल के लिए ही दूध बस रखते हैं। तो किस रेट से सर अभी प्रेजेंट टाइम में आपका सेल होता है? प्रेजेंट टाइम में हम दूध 45 रुपये लीटर दे रहे हैं। जी। एक सवाल है सर, यदि कोई युवा जो है डेयरी फार्म करना चाहता है तो वह कितनी गायों से करे और कितने लीटर दूध देने वाली गायों से करे कि वह डेयरी जो है अपना आसानी से चला सके? उनके लिए आप क्या सुझाव देना? देखिए, नवयुवकों के लिए सबसे ज़रूरी हमारा अनुभव ये है कि कोई भी अगर डेयरी फार्म में अगर कोई आना चाहता है, तो हम तो पहले यही कहेंगे कि वो छोटे पर स्टार्ट करे, वो 5 गायों से लेकर 10 गायों से स्टार्टिंग करें, वो एक ही बार 50-60 गायों पे ना जाए, क्योंकि हम जितना अच्छा करेंगे उतना ही हमारा अनुभव बढ़ेगा, उसके बारे में हम जान पाएंगे। आजकल लोन के थ्रू काफ़ी लोग डेयरियाँ खोल रहे हैं और कुछ सालों में बंद करके चले जा रहे हैं। हमने 30 सालों में नहीं देखा होगा तो 150 डेयरियाँ देखी हैं हम लोग के सामने खुली, और अच्छे लोगों की डेयरी खुली और बंद होकर चली गई, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी समस्या कि उनका अनुभव नहीं है उस फील्ड में, और प्रैक्टिकल अनुभव और थ्योरेटिकल अनुभव में काफ़ी अंतर होता है। लोग एजुकेशन ले लेते हैं, हासिल कर लेते हैं और जान जाते हैं, लेकिन वैसा धरातल पे नहीं होता। हम लोग जब डेयरी करते हैं तो उसके बारे में जानते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, तब उसको हम बेहतर तरीके से कर पाते हैं। तो इतनी जानकारी दी है सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। धन्यवाद।